हेलो दोस्तों, जाहुल बाइक केयर में आपका स्वागत है एक और नई वीडियो के साथ। दोस्तों हमारे पास आई है टीवीएस कंपनी का इंटॉर्क। ये देखिए भाई, बॉडी कंडीशन बिल्कुल ओके है। और गाड़ी की बात करें, गाड़ी कितने किलोमीटर चली हुई है? गाड़ी 38,000 किलोमीटर चली हुई है, 38,566 किलोमीटर भाई। इसमें हम प्रॉब्लम भी बताएंगे, प्रॉब्लम क्या है ये देखो। पहले हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे भाई, ये देखो ये साउंड आ रहा है भाई। वेलकम दोस्तों, मैं राहुल, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जाहुल बाइक केयर। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमारे पास आया है टीवीएस कंपनी का इंटॉर्क भाई। इसमें प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम भी हम आपको पूरी वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे। इसमें क्या है, जब हम इसको स्टार्ट करते हैं ना, साउंड क्रिएट होता है टक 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 टक, बहुत तगड़ा भाई। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, देखो साउंड आ रहा है। साउंड को किस तरह से हम ठीक कर सकते हैं, देखो उसके लिए हमें भाई इसका जो है पिस्टन सीज हो गया है। पिस्टन सीज क्यों हुआ है? इस गाड़ी में इंजन ऑयल नहीं है या सर्विस लेट हुई है, तो इसमें क्रैंक रिपेयर करानी होगी, हमें क्रैंक चेंज करानी होगी, या जो हमारा पिस्टन है वो सीज हो गया है, वो खुलने के बाद ही पता लगेगा। सबसे पहले हम इसका इंजन ऑयल चेक करते हैं, दिखाओ। इसको टाइट करेंगे ऑयल लिपस्टिक को और निकालेंगे। देखो भाई, यहाँ ऑयल टच होना चाहिए, इसमें ऑयल नहीं है बिल्कुल भी भाई। स्टार्ट करेंगे गाड़ी को, वो साउंड तो होगा, जनरेटर हुआ बड़ा है साउंड, बिल्कुल जनरेटर एकदम। इसका इंटॉर्क स्कूटी है, भागती तो अच्छी, लेकिन इनका आपको ध्यान भी रखना पड़ेगा। इसका जो सर्विस है वो टाइम पे करानी है। अगर सर्विस का आपको टाइम नहीं मिल रहा तो भाई इंजन ऑयल इसका जरूर चेक करें। आप खुद से भी इंजन ऑयल चेक कर सकते हो। अगर इंजन ऑयल नहीं है तो भाई ये आपसे एक क्वेश्चन था, जैसे बहुत से हम जैसे फ्लैट्स में रहते हैं तो हमारा ये स्कूटी नीचे खड़ी रहती है बहुत बहुत दिन के लिए। हाँ जी, तो हमें उसके लिए इंजन चेंज कराना चाहिए या नहीं? देखो भाई, आपकी गाड़ी चले या ना चले, अगर आपकी गाड़ी कम चलती है या नहीं चलती तो आप 3 महीने में इंजन ऑयल को जरूर चेंज कराएं और सर्विस कराएं। देखो सर्विस का ज़्यादा खर्चा नहीं है, 500-600 रुपये में सर्विस हो जाती है। उससे क्या है, हमारा जो इंजन है वो सेफ रहता है। अब इसमें कम से कम 8-10 हज़ार रुपये लग जाएंगे इंजन पे, तो हमें 3 महीने में सर्विस ज़रूर करानी चाहिए, अगर हमारी गाड़ी कम चलती है या चलती नहीं है, ठीक है। और भैया आपके एक बात और, एक क्वेश्चन थी, जैसे आपने इसका सीज इंजन का बताया, तो सीज इंजन होने के बाद हम गाड़ी को क्या समझे अगर दोबारा रिपेयर करा रहे हैं तो? देखो भैया, अगर आप कहीं रास्ते बीच में जा रहे हो और आपका इंजन सीज हो गया है, पहले तो गाड़ी बंद हो जाएगी जब सीज हो जाएगी, ठीक है। अगर किसी वजह से स्टार्ट हो जाती है बंद होने के बाद, तो सबसे पहले उसका इंजन ऑयल जरूर करवाएं। इंजन ऑयल चेंज करा के आप 2-4-10 दिन तक चला सकते हो भाई, ठीक है। अब इसको फटाफट से खोलते हैं, देखते हैं क्या करना। तो भाई फाइनली इंजन हमने इसका डाउन कर लिया है। इंजन जो है हमने उतार लिया है, और इंजन को जिस तरह से होता है, BS6 मॉडल है, इंजेक्टर है भाई। बहुत ही आराम से खोलनी होगी, बहुत ही सूझबूझ से काम करना होगा हमें इसमें। दोस्तों अगर आप BS6 मॉडल खोलते हो तो अच्छे से काम करके दो उसमें, ताकि कस्टमर खुश रहे और गाड़ी को दोबारा खोलने की नौबत ना आए। तो इसमें दोस्तों आवाज़ आ रही थी, आवाज़ खोल के हम दिखाते हैं आपको। इसकी जो है क्रैंक का जो बैरिंग है वो टूट गया है, या पिस्टन सीज है इसका। अब फटाफट से खोलते हैं, टॉप कवर खोल के 8 नंबर के सारे बोल्ट खोल के, और इसको फटाफट से हेड सिलेंडर बाहर करते हैं, तो फिर इसमें पता लग जाएगी कितना काम है और हमें क्या करना है इसमें। तो भाई इसका टॉप कवर ओपन कर लिया है, ये देखो नई गाड़ी है, सब कुछ बिल्कुल साफ़ सुथरा है एकदम। बस ये क्या कमी ये हो गई, इसमें इंजन ऑयल नहीं था और पिस्टन सीज हो गया। फटाफट से इसको खोलते हैं, स्टड विस्टड इसके। ये इसका टैपिट का सिस्टम है भाई, 3 हेड के वाल होते हैं इसमें, ठीक है। खोलो फटाफट। तो दोस्तों स्टड हमने इसके खोल लिए हैं। अब इसका हेड सिलेंडर को हम ओपन करेंगे, बाहर निकालेंगे और देखते हैं इसमें क्या कमी निकलती है भाई। ये हमारा हेड है, और एवरेज भी गाड़ी अच्छी खासी ही दे रही थी भाई। इसके हेड के वाल तो हम नहीं डालेंगे, क्योंकि जब हम इंजन करेंगे
तो भाई हेड के वाल को न्यू डालेंगे। और ये हमारा जो पिस्टन किट है वो बाहर आ रही है। ये देखो भाई ये सीज हो गई है, ठीक है, निशान आ रहे हैं ना इसमें बहुत ज़्यादा, ये सीज हो गई है। और इसका पिस्टन बाहर निकाल के क्रैंक को चेक करेंगे। हेलो दोस्तों, जब हम इसका इंजन खोलते हैं तो भाई ये मैग्नेट का वन वे होता है, इसमें ग्राई लगती है, एक बैरिंग लगता है देखो यहाँ, ठीक है। बैरिंग कुछ इस तरह से होता है भाई। इस बैरिंग को नया जरूर डालें, क्योंकि ये साउंड अगर आप चाहते हो ना अच्छा साउंड रहे, तो भाई इस बैरिंग को तो जब भी आप इंजन खोलो तुरंत नया डाल दो, ख़राब हो या नहीं हो भाई, इससे इतना कंट्रोल साउंड होता है बहुत ज़्यादा, ठीक है दोस्तों। अब इसको फटाफट से हम बाइक की स्कूटी को फिटिंग करते हैं, फिर इसका साउंड सुनवाते हैं आपको। बात तो सही है दौड़ना तो पड़ता है। तो भाई फाइनली इसका हमने हेड सिलेंडर फिटिंग कर दिया है। और जो इनकी टैपेटो की सेटिंग है भाई, जो इनलेट वाल होते हैं इनके 0.8 mm पे सेट करेंगे दोनों को। तो जो एग्जॉस्ट वाल है इसकी 0.10 mm पे, ठीक है। अब इसका मैं फटाफट से फिटिंग करके और उसका साउंड सुनाते हैं फटाफट, ठीक है। और जब इंजन फिटिंग करें तो भाई ये स्प्रिंग जो होती है ना रोकर के, इनका जरूर ध्यान दें। अगर ये टूट जाए ढीली हो जाए तो ये नई जरूर डाल दें, वरना गाड़ी टिक टिक करती रहेगी आवाज़, ठीक है। तो भाई फाइनली हमने इसका जो है इंजन फिटिंग कर दिया है और इसको अब स्टार्ट करेंगे। करियो गोल्डी, स्टार्ट करियो। ये देखो साउंड सुनो बिल्कुल ओके। इस इंटोर्क का हमने इंजन फिटिंग कर दिया है भाई, बिल्कुल एक नंबर साउंड आया है। इसका क्या है, हमने इंजन वर्क करा था, साउंड सुनो भाई। अब साउंड मस्त है ना, बिल्कुल एकदम मस्त साउंड होगा भाई। ऐसी जानकारी के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर भैया सर्विस टाइम पे कराते रहें, ठीक है। अगर सर्विस टाइम पे कराते रहोगे तो इंजन जल्दी नहीं खुलेगा, ठीक है भाई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।